Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mere buzurgo, bhaiyo, behno, nojawano, Imran Khan se muhabbat karne wale Pakistani aur Pakistan se baat jitne bhi log hain un sab ko assalamu alaikum. सबसे पहले मैं ये चाहूंगा कि हमारे लीडर इमरान खान ने जो कहा और जो कहा उस पर डटा रहा और खड़ा रहा और आज भी खड़ा है हमारे लिए, हमारे बच्चों के लिए, हमारी कौम के लिए, पाकिस्तान के लिए. पहले मैं चाहता हूं कि आप सब ये सुने कि इमरान खान ने क्या कहा. बिल्कुल इंशाल्लाह शर्मिंदा नहीं होने दूंगा. मैंने जब 23 साल पहले पॉलिटिक्स में आया था मैंने एक चीज कही थी कि ना आज तक मैं कभी किसी के सामने झुका हूं सिवाय अल्लाह के, और इंशाल्लाह कभी अपनी कौम को किसी के सामने नहीं झुकने दूंगा इंशाल्लाह. हमारी तहरीक इंसाफ, अगर आप इसकी फॉर्म देखें तो इसके ऊपर लिखा हुआ है अल्लाह का नाम दे रैया कलस्ताइन, और वो इसलिए कि जो भी तहरीक ज्वाइन करना चाहता है आपने किसी भी इंसान के सामने झुकना नहीं. To have CIA here in Pakistan? Absolutely not. पाकिस्तानियों, मैं आपको इमरान खान का पैगाम दे रहा हूं. इमरान खान का पैगाम है कि अगर आज हम लोगों ने हकीकी आजादी ना ली तो हमें ना तारीख माफ करेगी और न ही हमें आने वाली नस्लें माफ करेंगी. आज इमरान खान अगर बेगुनाह जेल में है तो हमारी वजह से, हमारी कौम की वजह से, हमारे बच्चों की वजह से, हमारे पाकिस्तान की वजह से. हम हाथ उठा के वादा करते हैं कि जब तक हमारे अंदर एक कतरा खून भी है इमरान खान हम तुम्हारे साथ हैं. हाथ उठा के वादा करो. आज हमारे मुल्क में दहशतगर्दी है और दहशतगर्दी पर सब बात करते हैं. मैं ये पूछता हूं कि पहले भी तुम लोग थे, तुमने यहां पर अमेरिका के कहने पर ऑपरेशन भी किए, अपने अड्डे दिए अपने उस हमसाया मुल्क को लिए इस्तेमाल करने के लिए जो पश्तून भी हैं और मुसलमान भी हैं, और आज आप कहते हो कि कोई वाकया हो जाए तो इल्जाम लगाते हो या कहते हो कि ये अफगानिस्तान से प्लान हुआ है. तुमने उनके बच्चों पर गोले बरसाने के लिए अड्डे दिए, तुम क्या उम्मीद करते हो कि तुम्हारे लिए वो फूल भेजेंगे? ये नहीं, इसी पीडीएम की इन्हीं पार्टियों ने हमारे मुल्क में दहशत गर्दी करवाई. और इमरान खान के दौर का रिकॉर्ड उठाओ,
دہشت گردی ختم ہو گئی تھی. جیسے ہی امریکہ کی سازش پہ عمران خان کو اتارا, آج دوبارہ دہشت گردی نے جنم لیا ہے. ہم وعدہ کرتے ہیں ہم دہشت گردی بھی ختم کریں گے, امن بھی لائیں گے, اور یہ غلاموں سے, ان چوروں سے, ان ڈاکوؤں سے انشاءاللہ اپنی قوم کو حقیقی آزادی بھی دلائیں گے. ذرا حساب لگاؤ, عمران خان 16 روپے میں بجلی کا یونٹ دے رہا تھا, بجلی بھی تھی, اور نکما آج 70 روپے سے بجلی مہنگی کر دی ہے, بجلی بھی نہیں ہے. کہاں جا رہا ہے یہ پیسہ؟ جب عمران خان کی حکومت میں 108 اور 110 ڈالر کا ایک بیرل تھا تیل کا, عمران خان 145 روپے میں دے رہا تھا اس قوم کو, آج 88 ڈالر کا بیرل ہے, تم 125 میں دے رہے ہو, کہاں جا رہا ہے یہ پیسہ؟ آئی پی پیز کے مالک کون ہیں؟ تم نے وہ آئی پی پیز کے معاہدے کمیشن لے کر کیے کہ اس وقت 2200 ارب روپیہ ان آئی پی پیز کو دیا جا رہا ہے جن سے ہم 80% بجلی خرید ہی نہیں رہے. یہ معاہدہ کرنے والے کو سزا کون دے گا؟ مجھ سے مطالبہ کرتے ہو کہ میں معافی مانگوں اس کام کی جو میں نے نہیں کیا, جو ملک کو لوٹ گئے, پہلے ان سے تو معافی منگوا لو. جنہوں نے ہمارا خون بیچا, پہلے ان سے تو معافی منگوا لو. جنہوں نے ہماری جانوں کے بدلے ڈالر لیے, پہلے ان سے تو معافی منگوا لو. میں یہاں پر یہ اعلان کرتا ہوں کہ نظریہ نہیں قید ہو سکتا ہے, نظریہ نہیں ختم ہو سکتا ہے, نظریہ بڑھتا ہے, آگے بڑھتا ہے اور آگے بڑھتا ہے, جذبہ بڑھتا ہے اور آگے بڑھتا ہے, جنون بڑھتا ہے اور آگے بڑھتا ہے, جنون مرتا نہیں, جنون بڑھتا ہے. انشاءاللہ ہم لوگ حقیقی آزادی لینے تک اپنی تحریک جاری رکھیں گے. اور عمران خان دیکھ لو, مبارک ہو تمہیں, تم نہیں ہو لیکن تمہاری عوام پہنچی ہوئی ہے, تمہارے لیے, تمہارے نظریے کے لیے, تمہارے مقصد کے لیے, پاکستان کے لیے, اس قوم کو لڑنے کے لیے, اس قوم کے لیے لڑنے کے لیے آج یہ لوگ چٹان کی طرح کھڑے ہیں. فسائیت کے خلاف, ظلم کے خلاف پوری ریاست مخالف ہے, لیکن یہ عوام بتا رہی ہے, یہ عوام بتا رہی ہے کہ ہم نے خوف کے بت بھی توڑ دیے خان صاحب, ہم نے موت کا خوف بھی توڑ دیا, توڑ دیا ہے. آزادی لوگے, چھینو گے, آخر تک لائٹیں آن کرو, موبائل کی لائٹیں آن کرو, عمران خان کو یہ جانا ہے. سارے لوگ اپنے موبائلوں کی لائٹیں آن کرو, موبائل ہلا کر یہ پیغام دو, پاکستان ہے یہ میرا, پاکستان دو میرا, پاکستان پیغام دو, پاکستان آزادی لوگے, آزادی چھینو گے, حق لوگے, حق چھینو گے. اب میں یہاں پہ ایک اعلان کر رہا ہوں, حیثیت وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا میں یہاں پہ اعلان کر رہا ہوں, ہمارا اسلام آباد میں جلسہ تھا, اسلام آباد میرا بھی دار الخلافہ ہے, اس صوبے کا جس کا مینڈیٹ اس عوام نے دیا, اس عوام کی حکومت ہے, اس کا بھی دار الخلافہ ہے. اب کسی کا باپ بھی ہماری این او سی کینسل نہیں کرے گا, اب کسی کا باپ بھی ہمیں نہیں روک سکتا. میں یہاں پہ اعلان کر رہا ہوں, میں یہاں پہ اعلان کر رہا ہوں کہ اگست کے آخری ہفتے یا ستمبر کے پہلے ہفتے میں ویکینڈ کے اوپر میں یہاں پہ بربلا اعلان کرتا ہوں کہ ہمارا اسلام آباد میں جلسہ ہوگا, جہاں ہماری مرضی ہے وہاں پہ ہوگا, کوئی روک سکتا ہے تو روک لے, چیلنج کرتا ہوں اور عدالتوں کو ایک پیغام دیتا ہوں کہ آپ کی این او سی اور آپ کی اجازت نامہ انہوں نے جوتے کے نوک پہ رکھا ہے, بیچ پہ مت آنا, دمادم مست کلندر ہونے دو, بیچ پہ مت آنا. انشاءاللہ ڈی چوک پہ جلسہ ہوگا اگر این او سی نہیں مانو گے. ہمیں عمران خان نے
कानून की पासदारी का बोला है, आइन की पासदारी का बोला है, पूरा मन रहने का बोला है, लेकिन अगर तुमने अपना रवैया दुरुस्त ना किया तो वैसे तो मैं जादामे के लिए कहता हूं कि F9 पार्क दो, मैं कहता हूं श्रीनगर हाईवे दे दो, मैं कहता हूं तरनोल दे दो, लेकिन अगर तुम कहते हो कि नहीं तो फिर मैं कहता हूं डी चौक में करूंगा, तुम्हारा बाप भी मुझे नहीं रोक सकता। तैयार हो? तैयार हो? जाओगे? मुकाबला करोगे? लड़ोगे? हक लोगे? हक छीनोगे? मारो नारा, पाकिस्तान के कोने कोने में पैगाम पहुंचाओ कि इमरान खान पे जान देने वाले अभी जिंदा है, इमरान खान पे कुर्बान होने वाले अभी जिंदा है, अपने बच्चों के लिए हकीकी आजादी और अल्लाह ताला का हुक्म अमर बिल मारूफ पे हक के साथ ठहरने वाले अभी जिंदा है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, इमरान तेरे जान निसार, इमरान तेरे जान निसार, इमरान तेरे जान निसार, सबका जिगरी सबका यार, सबका जिगरी सबका यार, सबका जिगरी सबका यार, रिहा करो रिहा करो, रिहा करो रिहा करो, इमरान खान पाकिस्तान, ये सारी अवाम, अवाम पाकिस्तान जिंदाबाद, आप सब जिंदाबाद, आप सब जिंदाबाद। احنا متى نشتري؟ شوف لعبة البادل لا هي صعبة ولا سهلة، شوي يمين شوي يسار، لما نبي نضرب والاسعار منها ما نهرب، لما نبي نضبط اللوك والكيرلز تثبت وما تفك، امازون يعطيك سعر من الاخر، تشكيلة من الاخر، امازون من الاخر.
चुका हूँ पाकिस्तानियों, कभी आपको किसी के सामने झुकने नहीं दूंगा। The American government to have CIA here in Pakistan? Absolutely not. बताओ आजादी लोगे, आजादी छीनोगे, हक लोगे, हक छीनोगे, मारो एक नारा पाकिस्तानियों, मैं आपको इमरान खान का पैगाम दे रहा हूं। इमरान खान का पैगाम है कि अगर आज हम लोगों ने हकीकी आजादी ना ली तो हमें ना तारीख माफ करेगी और न ही हमें आने वाली नस्लें माफ करेंगी। आज इमरान खान अगर बेगुनाह जेल में है तो हमारी वजह से, हमारी कौम की वजह से, हमारे बच्चों की वजह से, हमारे पाकिस्तान की वजह से। हम हाथ उठा के वादा करते हैं कि जब तक हमारे अंदर एक कतरा खून भी है इमरान खान, हम तुम्हारे साथ हैं। हाथ उठा के वादा करो। आज हमारे मुल्क में दहशतगर्दी है और दहशतगर्दी पर सब बात करते हैं। मैं ये पूछता हूं कि पहले भी तुम लोग थे, तुमने यहां पर अमेरिका के कहने पर ऑपरेशन भी किए, अपने अड्डे दिए अपने उस हमसाया मुल्क को लिए इस्तेमाल करने के लिए जो पश्तून भी हैं और मुसलमान भी हैं, और आज आप कहते हो कि कोई वाकया हो जाए तो इल्जाम लगाते हो या कहते हो कि ये अफगानिस्तान से प्लान हुआ है। तुमने उनके बच्चों पर गोले बरसाने के लिए अड्डे दिए, तुम क्या उम्मीद करते हो कि तुम्हारे लिए वो फूल भेजेंगे? ये नहीं, इसी पीडीएम की इन्हीं पार्टियों ने हमारे मुल्क में दहशत गर्दी करवाई और इमरान खान के दौर का रिकॉर्ड उठाओ, दहशत गर्दी खत्म हो गई थी। जैसे ही अमेरिका की साजिश पे इमरान खान को उतारा, आज दोबारा दहशतगर्दी ने जन्म लिया है। हम वादा करते हैं हम दहशतगर्दी भी खत्म करेंगे, अमन भी लाएंगे, और ये गुलामों से, इन चोरों से, इन डाकुओं से इंशाल्लाह अपनी कौम को हकीकी आजादी भी दिलाएंगे। जरा हिसाब लगाओ, इमरान खान 16 रुपए में बिजली का यूनिट दे रहा था, बिजली भी थी, और निकम्मा आज 70 रुपए से बिजली महंगी कर दी है, बिजली भी नहीं है, कहां जा रहा है पैसा? जब इमरान खान की हुकूमत में 108 और 110 डॉलर का एक बैरल था तेल का, इमरान खान 145 रुपए में दे रहा था इस कौम को, आज 88 डॉलर का बैरल है, तुम 350 में दे रहे हो, कहां जा रहा है ये पैसा? आईपीपीस के मालिक कौन है? तुमने वो आईपीपीस के मुआहदे कमीशन लेकर किए के इस वक्त 2200 अरब रुपया उन आईपीपीस को दिया जा रहा है जिन से हम 80% बिजली खरीद ही नहीं रहे। ये मुआहदा करने वाले को सजा कौन देगा? मुझसे मुतालबा करते हो कि मैं माफी मांगू उस काम की जो मैंने नहीं किया, जो मुल्क को लूट गए, पहले उनसे तो माफी मंगवा लो। जिन्होंने हमारा खून बेचा, पहले उनसे तो माफी मंगवा लो। जिन्होंने हमारी जानों के बदले डॉलर लिए, पहले उनसे तो माफी मंगवा लो। मैं यहां पर यह ऐलान करता हूं कि नजरिया नहीं कैद हो सकता है, नजरिया नहीं खत्म हो सकता है, नजरिया बढ़ता है, आगे बढ़ता है और आगे बढ़ता है, जज्बा बढ़ता है और आगे बढ़ता है, जुनून बढ़ता है और आगे बढ़ता है, जुनून मरता नहीं, जुनून बढ़ता है। इंशाल्लाह हम
हम लोग हकीकी आजादी लेने तक अपनी तहरीक जारी रखेंगे। और इमरान खान देख लो, मुबारक हो तुम्हें, तुम नहीं हो लेकिन तुम्हारी आवाम पहुंची हुई है, तुम्हारे लिए, तुम्हारे नजरिए के लिए, तुम्हारे मकसद के लिए, पाकिस्तान के लिए, इस कौम को लड़ने के लिए, इस कौम के लिए लड़ने के लिए आज ये लोग चट्टान की तरह खड़े हैं। फसाइयत के खिलाफ, जुल्म के खिलाफ पूरी रियासत मुखालिफ है, लेकिन ये आवाम बता रही है, ये आवाम बता रही है कि हमने खौफ के बुत भी तोड़ दिए खान साहब, हमने मौत का खौफ भी तोड़ दिया है। आजादी लोगे, छीनोगे, आखिर तक लाइटें ऑन करो, मोबाइल की लाइटें ऑन करो, इमरान खान को ये जाना है, सारे लोग अपने मोबाइलों की लाइटें ऑन करो, मोबाइल हिलाकर ये पैगाम दो, हमारा इस्लामाबाद में जलसा था, इस्लामाबाद मेरा भी दारुल खिलाफा है, इस सूबे का जिसका मैंडेट इस अवाम ने दिया, इस अवाम की हुकूमत है, उसका भी दारुल खिलाफा है। अब किसी का बाप भी हमारी एनओसी कैंसिल नहीं करेगा, अब किसी का बाप भी हमें नहीं रोक सकता। मैं यहाँ पे ऐलान कर रहा हूँ, कि अगस्त के आखिरी हफ्ते या सितंबर के पहले हफ्ते में वीकेंड के ऊपर मैं यहाँ पे बरबरा ऐलान करता हूँ कि हमारा इस्लामाबाद में जलसा होगा, जहाँ हमारी मर्जी है वहां पे होगा, कोई रोक सकता है तो रोक ले, चैलेंज करता हूँ और अदालतों को एक पैगाम देता हूँ कि आपकी एनओसी और आपकी इजाजतनामा इन्होंने जूते के नोक पे रखा है, बीच पे मत आना, दमादम मस्त कलंदर होने दो, बीच पे मत आना, इंशाल्लाह डी चौक पे जलसा होगा अगर एनओसी नहीं मानोगे। हमें इमरान खान ने कानून की पासदारी का बोला है, आइन की पासदारी का बोला है, पुरअमन रहने का बोला है, लेकिन अगर तुमने अपना रवैया दुरुस्त ना किया तो वैसे तो मैं दामे के लिए कहता हूं कि F9 पार्क दो, मैं कहता हूं श्रीनगर हाईवे दे दो, मैं कहता हूं तरनोल दे दो, लेकिन अगर तुम कहते हो कि नहीं तो फिर मैं कहता हूं डी चौक में करूंगा, तुम्हारा बाप भी मुझे नहीं रोक सकता। तैयार हो, तैयार हो, जाओगे, मुकाबला करोगे, लड़ोगे, पाकिस्तान के कोने कोने में पैगाम पहुंचाओ कि इमरान खान पे जान देने वाले अभी जिंदा हैं, इमरान खान पे कुर्बान होने वाले अभी जिंदा हैं, अपने बच्चों के लिए हकीकी आजादी और अल्लाह ताला का हुक्म अमर बिल मारूफ पे हक के साथ ठहरने वाले अभी जिंदा हैं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, इमरान तेरे जान इसार, सबका जिगरी, सबका यार, रिहा करो, रिहा करो, रिहा करो, रिहा करो, इमरान खान, पाकिस्तान, ये सारी आवाम, आवाम पाकिस्तान जिंदाबाद, आप सब जिंदाबाद, आप सब पाइंदा।